हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आप ये बाइक देख रहे होंगे, हीरो की HF डिलक्स बाइक है। और ये बाइक मोबिल उठा रही थी बहुत ज़्यादा, तो हमने इसका पूरा इंजन करा था। और ये पिस्टन हमने नया डाला था इसमें। ये पुराना पिस्टन है, पिस्टन भी इसका ख़राब था। और क्रैंक भी बहुत आवाज़ कर रही थी इसकी। और असेंबली देख रहे होंगे, असेंबली की भी कटी भी है इसकी। ये इसकी वजह से क्रैंक आवाज़ कर रही थी बहुत ही ज़्यादा। और ये बैरिंग भी चेंज कराए थे हमने, सब कुछ इसमें नया डाला था। और ऑयल पंप गरारी भी डाली थी ये। और बाइक ये पूरी हमने फिट कर दी थी। फिट करने के बाद में गाड़ी अच्छी चली। और एक दिन बाद इसमें गाड़ी चलाते हुए बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आने लगी। और काफ़ी हम परेशान हो चुके थे इसमें, बाइक में बहुत ही ज़्यादा, क्योंकि हमने एक दिन पहले इसका इंजन गिरा था और बाइक सही चली। उसके बाद में किर किर की बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आने लगी। और ये बाइक हमें दोबारा फिर से खोलना पड़ा, बाइक का इंजन आवाज़ की वजह से। और हमें लगा कि ये आवाज़ आ रही है तो हमें पूरा इसका इंजन खोलना पड़ेगा। तो इसके लिए हमने इसका ये खोला इतना इंजन, हाफ इंजन, और हमने चेक करा तो इसमें फॉल्ट हमारे सामने नज़र आया है। तो ये ऑयल पंप देख रहे होंगे। तो हमने ऑयल पंप को चेक करा पहले फिट करते समय, तो ये अच्छी तरीके से ऑयल दे रहा था, कोई किसी प्रकार की आवाज़ नहीं थी इसमें। और बाइक सही चल रही थी। और एक दिन बाद इसमें फॉल्ट आया है। तो इस ऑयल पंप की वजह से बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। तो हम ये ऑयल पंप आपको चेक करके बताते हैं। देख रहे होंगे ये इस जगह पे सही घूम रहा है और एक जगह पे ये टाइट हो रहा है। इसे पूरा राउंड लेना चाहिए, तो ये इतना घूम रहा है और ये टाइट हो गया। इस तरीके से ऑयल पंप एक दिन बाद बाइक में ख़राब हो गया। और इसकी वजह से हमें काफ़ी परेशानी उठानी पड़ी, काफ़ी परेशान हुए हम। इस तरीके से ये पूरा नहीं घूम पा रहा है, यहाँ पे टाइट हो रहा था। इसकी वजह से किर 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 इस तरह की आवाज़ आ रही थी बहुत ही ज़्यादा। और ऑयल पंप पूरा नहीं घूम रहा था, तो इसकी वजह से ये गरारी पूरी नहीं घूम पा रही थी और एक ही जगह पे ये रुक जा रही थी। तो इसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा किर किर की आवाज़ आ रही थी। देख रहे होंगे गरारी के दांते यहाँ पे आवाज़ कर रहे थे, ये देख रहे होंगे जहाँ पे मेरी उंगली है। तो यहाँ पे ये ऑयल पंप रुक रहा था। और इधर देख रहे होंगे, इधर सही है बिल्कुल। तो ये यहाँ पे अटक रहा था, इसकी वजह से दिक्कत हुई इस बाइक में। और ये वीडियो मेरे मैकेनिक भाई देख रहे होंगे। तो इस तरीके से अगर फॉल्ट नज़र आ जाए तो मैकेनिक की रातों की नींद उड़ जाती है। इस कारण से बहुत ही ज़्यादा परेशान होना पड़ता है, इंजन दोबारा भी खोलना पड़ता है और तभी ये फॉल्ट सामने आता है, नज़र आता है। और इस फॉल्ट की वजह से हम भी परेशान हो गए इस बाइक में, हमारी भी रातों की नींद उड़ गई इसके कारण से। और ये बाइक वाले भैया भी बोले आपने एक दिन पहले तो इंजन किया है इसका और फिर दूसरे दिन इसमें आवाज़ आने लगी, तो ये क्या हुआ इसमें। तो हमने कि हम इसको चेक करेंगे और फिर आपकी गाड़ी ठीक करके देंगे। और ये ऑयल पंप हम नया लगाएंगे, फिर आपको बाइक स्टार्ट करके दिखाएंगे। तो हम मार्केट से पहले ऑयल पंप लेके आएंगे और फिर आपको दिखाएंगे वीडियो में। तो ये हम लाए हैं हीरो का। तो ये हीरो का जेन्युइन ऑयल पंप है, इसे हम लगाएंगे इसमें। और नया वाला ऑयल पंप ये इस तरीके से वर्क करता है, देख रहे होंगे पूरा फ्री है, ये पूरा राउंड ले रहा है, इसे राउंड लेना चाहिए। और पुराना वाला हम एक बार और चेक कराते हैं। तो ये ऑयल पंप पूरा नहीं घूम रहा था, तो इसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा किर किर की आवाज़ आ रही थी। और बाइक सही चल रही थी, कोई किसी प्रकार की आवाज़ नहीं थी इसमें। और
देख रहे होंगे ये पूरा राउंड नहीं ले पा रहा है, ये यहाँ पे अटक गया, इतना चल रहा है केवल एक जगह पे, ये नहीं चल पा रहा है, बहुत ही दिक्कत हो रही थी इसमें। और ये नया पड़ जाएगा तो और सही तरीके से काम करेगा ये। और MRP की बात करें तो 335 रुपये की MRP है, 335 रुपये का हमें ये मिला है। और जैनमल लगाएं जब भी लगाएं। और यहाँ से इसका पैकिंग भी ख़राब हो गया है ये, तो ये पैकिंग हम चेंज करेंगे, नया लगाएंगे। इसमें हमने नया वाला ऑयल पंप लगा दिया और अब इसका क्लिच फिट करेंगे और हाइट फिट करेंगे, फिर आपको दिखाएंगे। और ये बाइक अब हमने कर दी फिट, अब आपको स्टार्ट करके दिखाएंगे। तो देख सकते हैं बाइक स्टार्ट है। और पहले इसमें बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही थी किक किर किर की बाइक स्टार्ट करते में, और चल रही थी तब भी आवाज़ आ रही थी। तो चैनल पर पहली बार हो तो चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।